हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम आए हैं चाइनीज़ फास्ट फूड पर इनके क्रिस्पी स्प्रिंग रोल को और फायर स्पाइसी फ्लाइंग नूडल्स को ट्राई करने। तो हम पहले ऑर्डर देते हैं, उसके बाद आपको खाकर बताते हैं कि टेस्ट में कैसा है। बच्चे के हिसाब से बिजली चीज इनके यहाँ आपको वेज नूडल की फुल प्लेट 60 रुपीज़ में मिल जाएगी और स्प्रिंग रोल की फुल प्लेट आपको 50 रुपीज़ में मिल जाएगी। कितना से साइड आपका बकेट दो प्लेट स्प्रिंग रोल 2 प्लेट स्प्रिंग रोल आप 100 रुपये करनी है क्या चार्ज नहीं चक्को चक्को यहाँ पर कहाँ से बड़े जो डालो प्याज लीजिए, दोनों ही गर्मा गर्म चीज़ें हमारे सामने आ चुकी हैं। पहले हम स्प्रिंग रोल को ट्राई करते हैं। जो इनकी रेड चटनी है वो बहुत लोगों को पसंद आने वाली है आप में से, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पाइसी चटनी है ये। बहुत ही बढ़िया है, क्रिस्पी है, स्पाइसी भी ठीक है, ज़्यादा नहीं है।
ये हमारे नूडल्स ये थोड़े स्पाइसी हैं, वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग करवा सकते हैं। जब भी आपको खाना हो तो आप ज़रूर यहाँ आकर ट्राई कर सकते हैं। इनका एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।